अस्सलाम वालेकुम गाइस, अभी आप लोग देख सकते हैं कि हम वॉशिंग मशीन के मोटर के तारें लगा रहे हैं। तो ये कैपेसिटर के ताले लगे हुए हैं। तो ये हमारा मेन तार है, ये दोनों साइड के तारे हैं, ये भी लगा रहे हैं हम। तो आप सही ध्यान से देखें तो ये लग गए हैं। वो मेन तार है हमारा, सीधा डायरेक्ट लगेगा जाकर। वीडियो पसंद आया तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर भी करें और हमेशा हमें ऐसे ही सपोर्ट करते रहें। वस्सलाम।